नमस्कार दोस्तों, मैं न्यूरोथेरेपिस्ट बलराम शाह, न्यूरोथेरेपी वेलनेस सेंटर ऋषिकेश उत्तराखंड सेवा फाउंडेशन द्वारा संचालित। और आज हम बात करेंगे नाइन मेडुला को। नाइन मेडुला हम लोग गले की कोई भी समस्या हो, किसी भी प्रकार की समस्या हो, गले की जुड़ा हुआ कोई भी समस्या हो, गले में खराश हो, गले में दर्द हो, गले में चुभन हो, या हमें खाना निगलने में कोई दिक्कत हो रही है, उस सभी समस्याओं में नाइन मेडुला बहुत काम करता है। और अगर सर्दी खांसी हो रही है, अब गले में खराश के कारण आपको खांसी हो रही है, खांसी में भी बहुत लाभ करता है ये नाइन मेडुला। तो गले से संबंधित कोई भी समस्या हो या खांसी की समस्या हो, उसमें आप पूरा लाभ ले सकते हैं। तो 9 पॉइंट कैसे दिया जाता है? मेडुला तो वैसे पेयर में दिया जाता है, मगर हम खुद ले रहे हैं तो हम सिंगल लेंगे। अगर कोई हमें दे रहा है तो पेयर में देगा, तो इसलिए जब हम खुद लेते हैं तो उसको डबल करके लेते हैं। जैसे 9 बोलते हैं हम, जिसको 9 बोल रहे हैं, 9 मेडुला बोल रहे हैं, तो 9 दूनी 18, यानी कि जब हम खुद ले रहे हैं तो हम 18 गिनेंगे। पहले लेफ्ट में लेंगे, फिर राइट में लेंगे। तो किस तरीके से लेना है ये देखिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18। फिर हम राइट में लेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18। तो ये 18, 9 दूनी 18, यानी कि जिसे हम लोग 9 मेडुला कह रहे हैं, यानी 9 मेडुला कह रहे हैं। जब हम पेयर में लेते हैं तो ही ये 9 गिनते हैं, और जब सिंगल में लेते हैं तो 9 दूनी 18 गिनते हैं। तो पहले लेफ्ट में लेना है, फिर राइट में लेना है, फिर आधा मिनट के गैप यानी 30 सेकंड के गैप के बाद फिर से लेना है दोबारे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18। फिर राइट में लेना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18। इसी तरह हम आधा मिनट के गैप में फिर से 18 लेफ्ट में लेंगे, 18 राइट में लेंगे। टाइमिंग का विशेष ध्यान रखना है, गिनती का विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि टाइमिंग और गिनती बहुत महत्व रखती है न्यूरोथेरेपी में। तो न्यूरोथेरेपी का यह जो अद्भुत पॉइंट है, जो गले के किसी भी समस्या को लेकर लिया जा सकता है। और अगर आपको खांसी की समस्या है, आप खांसते रहते हो या किसी कारण से भी खांसी हुई है, तो आप इसमें लाभ ले सकते हो। तो बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।